Alright, so everyone, this is your host प्रतीक परमार signing and welcome back to the channel। अभी मैं ऑफिस से निकल चुका हूँ और आज स्नोफॉल की फोरकास्ट थी। बहुत टाइम के बाद आज स्नोफॉल हुआ है और वो भी 5 से 7 सेंटीमीटर। तो गाड़ी अभी मैंने क्लीन की है, आप लोगों को दिखाता हूँ बाहर की हालत क्या है। तो मैंने जस्ट ये सब क्लीन किया, बाकी हालत आप देख सकते हो। और स्नो भी इतनी है बाहर, तो देखते हैं अभी ड्राइविंग कंडीशन कैसी है, वो तो रोड पे जाके ही पता चलेगा। बाकी 5 से 7 सेंटीमीटर स्नो है रोड पे, तो संभाल के चलाना पड़ेगा। वैसे हाईवेज पे इतनी दिक्कत नहीं होती, लेकिन जितने भी छोटे रास्ते हैं वहाँ पे संभाल के चलाना पड़ेगा। तो दिखाता हूँ मैं आप लोगों को रोड की कंडीशन क्या है, ऐसी कंडीशन में क्या क्या चीजें ध्यान में रखनी चाहिए। मेरे कलीग ने गाड़ी निकाली, बाकी स्नो देखो आप, हर जगह पे स्नो ही स्नो है और अभी तक हो ही रहा था, मतलब रोड्स क्लीन नहीं है, तो चलाने में थोड़ी बहुत तो दिक्कत होने ही वाली है। तो आप देख पा रहे हो स्नो बहुत ही है रोड पे, तो धीरे से चलना पड़ेगा और थोड़ा सा डिस्टेंस बना के चलना पड़ेगा, क्योंकि ये टाइम पे ब्रेक आप लगाओगे तो ब्रेक लगेगी नहीं और क्रैश होने का खतरा बहुत ज़्यादा है। तो संभाल के चलानी पड़ेगी और धीरे से चलानी पड़ेगी, क्योंकि एक्सेलरेट करने पे भी टायर थोड़े से स्कीड हो रहे हैं। और अच्छी बात यह है कि मैंने विंटर टायर्स लगाए हुए थे, तो थोड़ा सा सेफ फील कर रहा हूँ। बाकी ऑल सीजन टायर में मैंने एक बार चलाई थी, बहुत टायर स्कीड करते हैं, क्योंकि टेम्परेचर भी अभी -10 है, तो ये थोड़ा सा दिक्कत करती है। बाकी ये देखो, मैंने ब्रेक लगाने की कोशिश की, लेकिन बहुत ही दिक्कत हो रही है। तो रोड्स पे आप देख पा रहे होगे, जितनी भी गाड़ियां चल रही हो एक डिस्टेंस बना के चल रही है कि आपको प्रॉपर टाइम मिल जाए ब्रेकिंग के लिए। बाकी ये मैं मेन रोड पे एंटर कर चुका हूँ, यहाँ पे गाड़ियाँ चली है, इसकी वजह से रोड थोड़े से क्लीन है। बाकी ये इस सीजन का पहला स्टॉर्म है, तो अच्छी बात ये है कि अभी तो स्नोफॉल रुक गया है। बाकी 5 से 9 सेंटीमीटर तो गिर ही चुका है। घर पे जाके आप लोगों को मैं दिखाऊंगा कि घर पे क्या हालत हुई है, क्योंकि ड्राइवे पूरा क्लीन करना पड़ेगा, ड्राइवे की हालत खराब ही होगी। और आज तो स्नो भी अच्छी खासी गिरी है, तो वो भी पूरा क्लीन करना पड़ेगा। बाकी कल मेरी आइल्स की एग्ज़ाम है, तो वो भी करना था। वैसे मैंने कुछ किया नहीं है अभी तक, तो एक बार फॉर्मेट वगैरह चेक करना पड़ेगा। ऐसे डिस्टेंस बना के ही चलना पड़ेगा, ब्रेकिंग करने में थोड़ी सी दिक्कत तो हो ही रही है। और जैसे कि अभी एक्सेलरेट, ये देखो गाड़ी, आगे वाली गाड़ी देखो, आप तो उस आइडिया आ जाएगा आपका। एक्सेलरेट करने पे गाड़ी स्पीड हो ही रही है। ऑल सीजन टायर से भी आप चला सकते हो, लेकिन आपको फिर थोड़ा सा ज़्यादा केयरफुल होके चलाना पड़ेगा। बाकी अभी ये सिग्नल रेड होने वाली है, तो मैं यहीं से ब्रेकिंग स्टार्ट कर दे रहा हूँ, सिग्नल तक आते आते गाड़ी रुक जाए। बाकी सभी लोग यही कर रहे हैं। मोस्टली कोशिश यही करो कि गाड़ी अपने आप रुक जाए, ब्रेक मारने की इतनी ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि आप जैसे ही ब्रेक प्रेस करोगे तो ब्रेकिंग करते टाइम गाड़ी बहुत गंदी तरह से स्पीड होती है। कि अभी बजे है 4:20 और स्नोफॉल रुकने के बाद सनलाइट भी दिखी थी। उस टाइम पे माहौल बाहर अच्छा दिख रहा था, क्योंकि सनलाइट थी और स्नो का वाइट रिफ्लेक्शन, मतलब
अच्छा दिख रहा था बाहर। बाकी अभी मैं मेन हाईवे को मर्ज करने वाला हूँ, तो आगे जाके स्पीड भी बढ़ जाएगी। वो आगे जाके मैक्सिमम स्पीड 70 हो जाएगी। बाकी ये रिवर भी फ्रीज होना स्टार्ट हो चुकी है। अभी मैं साउथ सस्केचुअन रिवर के ऊपर हूँ, तो ये भी फ्रीज होना स्टार्ट हो चुकी है। तो ऐसी सिचुएशन में मैं तो यही करता हूँ कि स्पीड अपनी मेंटेन करके रखता हूँ। ना ही मैं ज़्यादा एक्सेलरेट करता हूँ, ना ही ब्रेकिंग करने की कोशिश करता हूँ। अगर सिग्नल दिख जाए और रेड होने वाली हो तो मैं दूर से ही गाड़ी एक्सेलरेट करना बंद कर देता हूँ, तो वो अपने आप सिग्नल तक जाते जाते रुक जाती है। जैसे कि अभी आगे रेड सिग्नल है तो मैंने एक्सेलरेट करना बंद कर दिया है, तो अभी धीरे धीरे बिना ब्रेकिंग के गाड़ी रुक जाएगी। तो अभी मैं वही कर रहा हूँ, मैंने एक्सेलरेट करना बिल्कुल छोड़ दिया था और ये गाड़ी मेरी जहाँ पे रुकनी चाहिए वहाँ पे रुक गई। तो मैं तो यही करता हूँ। बाकी बहुत सारे लोग चलाते हैं ऐसी कंडीशन में भी नॉर्मल जैसे चलाते हैं वैसे ही चलाते हैं, तो उन लोगों को ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा तो वो चला सकते हैं। बाकी हम लोग तो अभी नए, बहुत ही नए ऐसे वेदर के लिए, तो फिर हमको थोड़ा केयरफुल होकर चलाना पड़ता है। बाकी एक साइड पे पैच ग्रीन है पूरा और बीच में जितनी स्नो गिरी थी वो वाइट दिख रहा है। तो ये बेसिकली विंटर की पहली स्नो समझो आप। आगे जो गिरी थी वो 2-2.5 महीने पहले स्नोफॉल हुआ था और अभी 2-2.5 महीने के बाद अभी जाके स्नोफॉल हुआ है। और ऐसे टर्निंग पे भी आप ध्यान दो कि अपना जो मोमेंटम है वो बना रहे, क्योंकि टर्निंग पे अगर आप ब्रेकिंग या एक्सेलरेट करोगे तो स्किड होने का खतरा बढ़ जाता है और दिक्कत हो सकती है। तो अगर ऐसा टर्निंग हो तो फिर
जिस स्पीड से गाड़ी चल रही है वही स्पीड आप मेंटेन करो। ब्रेकिंग या फिर एक्सेलरेट, वैसे मैं तो सीधे रोड पे भी अवॉइड ही करता हूँ, तो वो आप उस चीज़ का ध्यान रख सकते हो। बाकी अभी मेरे पास कैमरा होल्ड करने के लिए कुछ है नहीं, तो मैंने आगे रख दिया है। और आप लोगों को पता होगा कि अभी ड्राइविंग के टाइम पे तो फ़ोन ये टच कर ही नहीं सकते, तो जो चल रहा है वो चल रहा है। अभी कैमरा मेरा बैक साइड पे फ्लिप हुआ है, तो कैमरा में जो एंगल शूट हो रहा है वही एंगल शूट होगा, क्योंकि फ़ोन को ड्राइव करते टाइम पे टच नहीं कर सकते। अभी ये थोड़ा सा रेसिडेंशियल एरिया स्टार्ट हो जाएगा, तो यहाँ से स्नो इतनी हटी नहीं है। अपने यहाँ पता नहीं क्या हाल हुआ होगा, क्योंकि अभी आधे घंटे पहले स्नोफॉल बंद हुई है। अगर मैं ये कंडीशन में ब्रेक लगाता, ये जो सिग्नल बंद है उस टाइम पे, तो अभी गाड़ी मेरी स्पीड 100% स्पीड हो जाती। तो जैसे बोला मैंने, दूर से ही एक्सेलरेट करना बंद कर दिया। बाकी डिस्टेंस आप देख सकते हो, हर कोई डिस्टेंस बना के चल रहा है, और जो लोग खड़े हैं वो लोग भी अच्छा खासा डिस्टेंस मेंटेन करके चल रहे हैं, तो ये अच्छी चीज़ है। बाकी अगर आप ड्राइवर्स लाइसेंस की जो नॉलेज टेस्ट है कंप्यूटर वाली, उसमें आप अपेयर होगे, तब ये क्वेश्चन आएगा कि विंटर के टाइम पे आपको कितने सेकंड का टाइम एज अ सेफ्टी फैक्टर लेके चलना पड़ता है। ये सब नॉलेज टेस्ट का जो भी ज्ञान है वो इस टाइम पे काम आता है। तो अभी आ चुके हैं अपने एरिया में, तो देखते हैं अभी क्या हालत हुई होगी घर पे। बाकी रोड्स तो अच्छे हैं, जितनी गाड़ी चली है उतना क्लीन है। बाकी अभी यहाँ से हमको टर्न लेना है, तो देखते हैं गाड़ी। बाकी स्पीड होना स्टार्ट हो गई है, थोड़ी बहुत तो हो ही रही है। बाकी अभी मैं ब्रेक लगा रहा था, ब्रेक लगी नहीं, तो सामने वाला भाई भी वैसा ही कर रहा था, उसकी भी ब्रेक नहीं लग रही थी। तो हम दोनों ऐसे मतलब एक दूसरे का वेट कर रहे थे कि किसकी ब्रेक लगे और कौन निकले। अभी देखेंगे।
लोग सवाल कर रहे हैं तो हम भी अभी सवाल करेंगे घर जाके। लोगों ने अपना ड्राइवे क्लीन कर दिया है, सब लोग अभी आए हो गए जॉब से, तो सबने अपना अपना काम कर दिया। तो अभी हम लोग घर पे पहुंचे और घर पे आके देखा, ओ वाह, कोई ये किसने कर दिया? मतलब पूछना पड़ेगा घर पे जाके कि ड्राइवे किसने क्लीन कर दिया। अपना ड्राइवे मतलब पूरा क्लीन है। तो घर पे आ चुका हूँ, अभी जाके मैंने देखा तो ड्राइवे पूरा क्लीन हो चुका है। मतलब वो मुझे आइडिया नहीं, अभी ऊपर जाके पूछना पड़ेगा किसने किया है। ये स्ट्रेंज चीज है मेरे लिए, क्योंकि हम लोग ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। मुझे लगा कि घर जाके मैं सवाल करूंगा। तो आगे का तो ड्राइवे पूरा क्लीन हो चुका है, पता नहीं कौन करके गया। और पीछे पूरा डेक भरा हुआ है, तो पीछे तो मतलब विंटर आ गया है। पीछे तो मतलब विंटर है। और बाकी अपनी चप्पल बाहर रह गई थी, चप्पल पे भी स्नो आ गया भाई। इतना बाकी है, वो करेंगे। और बाकी का तो कोई स्नो ब्लोअर से क्लीन कर गया, अभी कौन करके गया वो पता नहीं। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। सो दिस इज योर होस्ट प्रतीक वर्मा साइनिंग ऑफ। खुश रहे, आबाद रहे, हंसते रहे, सादे रहो। मेरे इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।